ऐसे आप लोग सोइए, पूरे जिले में लूट हो। देखिए हमारी जो जो भी फुटेज आपने इसमें कवर किया है और जो पुलिसकर्मी इसमें दोषी पाए गए हैं, जो ऑन ड्यूटी थे और फिर भी सोते हुए पाए गए हैं, उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई मैं सुनिश्चित कराऊंगा और आगे से ये इंश्योर करवाऊंगा जो है कि जब भी इनका लोकेशन लिया जाए तो ये फिजिकली ऑन माइक होकर ही जो है कंट्रोल को अपनी सूचनाएं दें, ताकि इनके जगने की पुष्टि हो सके और अपने ड्यूटी पॉइंट पर मौजूद रहने की पुष्टि हो सके।